यह एक बहुत चर्चित विषय थिला जे भारतर संविधान एककीय ना संघीय माने फेडरल ना यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। हेलो फ्रेंड्स, मु शर्मिष्ठा। आज आमे जानिबा फेडरल एंड यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कौन। यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बा एककीय फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जहा कि सिंगल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बा गोटिए स्तरीय सरकार कुहा जाए। पावर माने क्षमता, सरकार क्षमता गोटिए स्तर रे माने सेंट्रल गवर्नमेंट बा यूनियन गवर्नमेंट रे वेस्टेड थाए। तार एग्जांपल कौन? बहुत भलो एग्जांपल होची यूके रो कॉन्स्टिट्यूशन एवं यूके रो गवर्नमेंट जो थरे कि पावर बा क्षमता गोटिए लेवल माने सेंट्रलाइज्ड फॉर्म रे कॉन्सेंट्रेटेड थाए। एबे हमें जानिबा फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बा संघीयता। संघीयता कौन? दुईरु अधिक स्तरीय बा डुअल गवर्नमेंट कुहा जाय पारे। एथिरे पावर टी सरकार रो विभिन्न स्तर रे डिवाइड हे थाए इक्वली बा प्रोपोर्शनली। यार एग्जांपल कौन? गवर्नमेंट अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन बा अमेरिकन गवर्नमेंट जो थरे कि डुअल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट थाए सेंट्रल एवं स्टेट गवर्नमेंट। सेथिरे पावर बा क्षमता, सरकार क्षमता तार सेंट्रल गवर्नमेंट एवं स्टेट गवर्नमेंट भितर डिवाइड हे थाए। एबे आमे यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट एवं फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट रो विशेषत्व बा फीचर्स विषय जानिबा। एबे आमे भारतीय संविधान रो एककीय बा संघीय फीचर्स माने यूनिटरी एवं फेडरल फीचर्स विषय जानिबा। प्रथम होची यूनिटरी फीचर्स। यूनिटरी फीचर्स माने एककीय विशेषत्व। भारतीय संविधान रे शेड्यूल 7 रो प्रोविजन अछि जो थरे कि तीनोटी लिस्ट दिया जायछि, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट एवं कॉन्करेंट लिस्ट। यूनियन लिस्ट रे आइटम्स उपरे यूनियन लॉ करिवो, स्टेट लिस्ट रे स्टेट करिवो, कॉन्करेंट लिस्ट रे दुहे बा बोथ करि परिबे। तेनु इन केस जदि कॉन्करेंट लिस्ट कौन सी आइटम उपरे यूनियन एवं स्टेट दुहे लॉ करिसंती तेबे कोटा प्रिवेल करिवो जोटा यूनियन करिछि। ता माने स्ट्रांग सेंट्रल गवर्नमेंट माने यूनियन गवर्नमेंट जो लॉ करछि सेटा प्रिवेल करिवो ऑन स्टेट लॉज इवन। सेंट्रलाइज्ड कंट्रोल ड्यूरिंग इमरजेंसीज जेतले इमरजेंसी प्रोक्लेम होची सेतले स्टेट लॉ फंक्शन करबनी माने स्टेट गवर्नमेंट आ फंक्शन करबनी। सेतबेले गवर्नमेंट इज टेकन ओवर बाय द यूनियन गवर्नमेंट बा सेंट्रल। सिंगल कॉन्स्टिट्यूशन जोटा कि आमर फीचर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन एंड इंपोर्टेंट सेलिएंट फीचर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। सिंगल कॉन्स्टिट्यूशन पूरा भारत वर्षर गोटे कॉन्स्टिट्यूशन एवं सबु भारतीय मानकर सिंगल सिटीजनशिप। तेणु दैट इज अ वेरी इंपोर्टेंट फीचर ऑफ यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। एबे गवर्नर्स अपॉइंटमेंट किए करिवो? सेंटर करिवो। तेणु दैट इज आल्सो a tendency towards centralization, biasness towards the centralized control. Second होची unified services and judiciary. Unified services माने हमर जो IAS exams होची सब centralized form रे होची। Civil services exam everything is based on the centralized format. Judiciary even the apex court is the supreme court. ता माने जे कोनोसी अन्य स्टेट हाई कोर्ट उपरे भी सबुठारु सुप्रीम होची द सुप्रीम कोर्ट। पार्लियामेंट कैन रीड्रॉ स्टेट बाउंड्रीज एंड रीनेम देम। पार्लियामेंट पाखरे से जो अथॉरिटी अछि जे कोनोसी स्टेट रो बाउंड्रीज को रीड्रॉ करि परिबो विदाउट देयर प्रायर कंसेंट, ताको रीनेम भी कर पारे। स्टेट मानकर जो रीनेमिंग होची सेटा भी पार्लियामेंट विदाउट एनी प्रायर कंसेंट ऑफ द स्टेट्स सेटा निजे कर परिबो। तो सेटा भी गोटे सेंट्रलाइज्ड फंक्शन आडको हमको इंडिकेट करे। नाउ विल गो टू फेडरल फीचर्स ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन रो फेडरल बा संघीय फीचर्स कोन? प्रथम होचे प्राइमरी होचे डिवीजन ऑफ पावर। सेटा 3 लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट द्वारा हे थाए, यूनियन गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट एंड द लोकल गवर्नमेंट। पावर जेमति मु कहली शेड्यूल 7 रो तीनटा का लिस्ट दियाइछि, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट। सेतिरे पावर डिवाइड करा जाइछि तीनटा को भितरे, यूनियन गवर्नमेंट भितरे, स्टेट गवर्नमेंट भितरे एवं लोकल गवर्नमेंट भितरे जे किए कोठी लॉ मेकिंग करिवो। तापरे रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन। आम कॉन्स्टिट्यूशन को रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन कुहा जाय काहेकि कारण इट कैन नॉट बी अमेंडेड विथ इज। सेटारो अमेंडमेंट रो डिफरेंट प्रोविजंस अछि जोटा कि हम इन ड्यू कोर्स जानिबा। रिटन कॉन्स्टिट्यूशन। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इज द लेंथीएस्ट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन, सेटा हमें ऑलरेडी जानिछे। सुप्रीमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन इट इज द प्राइमरी फीचर ऑफ फेडरल फीचर्स। ता माने सुप्रीमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन इज द सुप्रीम अथॉरिटी। नेक्स्ट होची इंडिपेंडेंट जुडिशियरी माने जुडिशियरी इज इंडिपेंडेंट ऑफ द एग्जीक्यूटिव एंड द लेजिस्लेटिव। ता माने जुडिशियरी उपरे एग्जीक्यूटिव की लेजिस्लेटिव रा किछि कंट्रोल नै। नेक्स्ट होची बाइकैमरलिज्म माने द प्रेजेंस ऑफ राज्यसभा एंड लोकसभा, द अपर हाउस एंड द लोअर हाउस। सेटा हमर कॉन्स्टिट्यूशन गोटे इंपोर्टेंट फीचर माने 2 सदनीय व्यवस्था। तेणु भारतीय संविधान रो नेचर को आमे क्वासी फेडरल बोली कहि परिबा, कारण तारो यूनिटरी फीचर्स भी अछि, फेडरल फीचर्स भी अछि, किंतु प्राइमरीली
फेडरल फीचर्स अच्छी तेणु ताको आमे क्वासी फेडरल कहि परिबा बा कोऑपरेटिव फेडरलिज्म व्हाइल मेंटेनिंग नेशनल यूनिटी एटा इज अ फॉर्म ऑफ फेडरलिज्म जहार सेंट्रलाइजिंग टेंडेंसी अच्छी तेणु फेडरल फीचर्स प्रिडोमिनेंटली थाई कि भी यूनिटरी फीचर्स प्रेजेंट थिबारु आमे भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन बा भारतीय संविधान को क्वासी फेडरल बोली कहि परिबा या विषय आहुरी डिटेल्स जानिया पे मते फॉलो करंतु।